ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੁਇ ਕਰ ਜੋੜ ਕਰੀ ਬੇਨਤੀ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣਾ ਕਰੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰੀ ਬੇਨਤੀ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣਾ ਧਿਆਨ ਹੱਥ ਦੇ ਸਗਲਾ ਦੁਰਤ ਮਿਟਾ ਠਾਕੁਰ ਹੋਏ ਆਪ ਦਇਆ ਜਿਨ ਸਭ ਕਾ ਕੀਆ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਤਿਸ ਗੁਰ ਬਲਹਾਰੀ ਜਿਨ ਸਭ ਕਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿ
ਆਪਣੀ ਭਗਤੀ
ਬਿਨਤੀ ਸੁਣ। ਸ਼ਸਤ੍ਰਣ ਸੋਤ ਹੀਰਣ ਪੀਤਰ ਜੂਜ ਮਰੋ ਤੋ ਸਾਚ ਪਤੀ ਜੈ ਸੰਤ ਸਹਾਇ ਸੰਤ ਸਹਾਇ ਸੰਤ ਸਹਾਇ ਸਦਾ ਜਗ ਮਾਏ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਸ਼ਾਮ ਇਹ ਹੈ ਪਰ ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ
नानक तुम्हारी कृपा तरे नानक तुम्हारी कृपा तरे नानक पातरे
ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾਰ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਰ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾਰ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਰ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦ ਸਚ ਜੁਗਾਦ ਸਚ ਹੈ ਵੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸਚ
ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਸਾਰੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ।
सदा दयाला मोहे दीन राख लिया सतगुरु मेरा सदा दयाला मोहे दीन thank you.
ਸਤਿ
निर्भव भय ਸਤਿਗੁਰੂ
पर मेरा सदा ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਰਾ ਸਦਾ ਦਿਆਲਾ ਮੋਹਿ ਦੀਨ ਕੋ ਰਾਖ ਲਿਆ। ਬਖਸ਼ਿਸ਼ੋ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਦ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਉਸਤਤ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਦ, ਬੇਨਤੀ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਦ, ਵਿਨਮਰਤਾ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਜੀ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਮੇ ਸਮਝਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਕਿ ਮੁਝ ਪਰ ਜੋ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਂਚਵੇਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਵਿਨਮਰਤਾ ਦੇਖੀ। ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕੇ ਮਾਲਿਕ ਹੈ ਪਰ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ, ਆ ਗਿਆ ਹੀ ਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋਆ ਅਵਰ ਕੇ ਜਾਣੇ ਗਿਆਨਾ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਔਰ ਅਗਰ ਮੁਝੇ ਕੁਛ ਗਿਆਨ ਹੋਆ ਹੈ ਤੋ ਇਹ ਗਿਆਨ ਹੋਆ ਹੈ ਕਿ ਮੁਝ ਪਰ ਜੋ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਧੁਰ ਸੇ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਮੁਝ ਪਰ ਤਰਸ ਕੀਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਅਵਗੁਣੋਂ ਕੋ ਦੇਖ ਕਰ ਔਰ ਮੁਝੇ ਇਹ ਗਿਆਨ ਦੀਆ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਭੂਲ ਚੂਕ ਆਪਣਾ ਬਾਰਕ ਬਖਸ਼ਿਆ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਭਗਵਾਨਾ, ਮੇਰੇ ਭੂਲੋਂ ਕੋ ਮੇਰੇ ਗਲਤੀਓਂ ਕੋ ਮਾਫ ਕਰਕੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਭਗਵਾਨਾ ਮੁਝੇ ਬਖਸ਼ ਦਿਆ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਉਸ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨੇ ਮੇਰੇ ਗਲਤੀਓਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ, ਮੁਝ ਪਰ ਤਰਸ ਕਰਕੇ ਮੁਝੇ ਬਖਸ਼ ਦਿਆ।
यहाँ से बोलिए धन गुरु नानक। अगर सारा शब्द का विचार करेंगे ना, अनेक पाप मेरे पर हरिया, बंधन काटे मुकुट पे, अंधकूप में कोरते बाह पकड़ गुर काट लिए, निर्भव भय सगल पौ मिटिया राखे राखन हारे, कि उसने तर्स किया मेरे सारे दुख दर्द खत्म कर दिए, मेरे भीतर के पांच विकारों को काबू में करवा दिया, पर सब कुछ उसने किया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरी कोई समर्था नहीं, पांचवें गुरु नानक कह रहे, मैंने अपनी घालना से कुछ नहीं पाया, उसकी कृपा से पाया गुरु प्रसाद वर्ता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर यहाँ पर एक पॉइंट बड़ा ही समझने वाला है, बड़े ध्यान से समझने वाला है। शब्द की जो एक एक पंक्ति एक एक अक्षर ज्ञान है, पर जो रहाव की पंक्ति होती है ना, शब्द की रहाव की पंक्ति, ये गुरु साहब जी ने जहाँ रहाव लिखा होता है, इसका मतलब होता है ठहरो। रहाव मतलब पॉज, ठहरो। अब यहाँ पर इस पंक्ति का विचार करो, ये मेन पॉइंट है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और इस शब्द में रहाव की पंक्ति क्या है, श्रवण कर लीजिए। काट्या रोग महासुख पाया, काट्या रोग महासुख पाया, हर अमृत रहाव की पंक्ति है। सतगुरु मेरा सदा दयाला, मोहे दीन को राख लिया, पर कैसे रखा किए, उसने ये कृपा क्यों की, कृपा कैसे की, उसके पीछे वजह बता दी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर हम चाहते हैं कि हमारे भी बंधन कट जाए, बाहर के भी भीतर के भी, हम चाहते हैं कि हम हमारी भी रक्षा गुरु करे, यहाँ भी वहां भी, तो रास्ता बता दिया कि ये सब हुआ कैसे। सतगुरु मेरा सदा दयाला, मोहे दीन को राख लिया, पर कैसे, काट्या रोग महासुख पाया, पर कैसे, हर अमृत मुख नाम दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसने मुझ पे तरस करके पहले मुझे नाम की दात दे दी, फिर मैंने उस नाम को जपा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पॉइंट को समझना, बाबा नंद सिंह जी के वचन याद आ जाते हैं, अगर कोई सेवा मिली है, गुरु ने कोई सेवा दे दी है, मतलब वो कुछ दात देना चाहता है, बर्तन तैयार कर रहा है, अगर वो नाम जपवा रहा है, क्योंकि हम जप नहीं सकते, आप जपाए जपै सुना, वो अगर जपा रहा है तो कुछ देना चाहता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब देगा, पहले जपाएगा फिर देगा। सारी अवस्थाएं जो गुरु अर्जन देव जी महाराज ने इस शब्द ने बताई है, सारी अवस्थाएं हासिल हो जाएंगी अगर नाम जप लेंगे तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सदगुरु मेरा दयाला है, दया का सागर है, रक्षा करेगा यहाँ भी वहाँ भी, पर अगर हम जपेंगे नाम जो उसने हमें दिया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जो नाम नहीं जपते,
बाबा नंद सिंह जी तो कहा करते थे सबसे बड़े अकीर्त घन वो जो ढाई घंटे नहीं देते गुरु को, अकीर्त घन कहा है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की वाणी में सबसे बुरा अक्षर अगर कोई चुना गया है ना तो वो अकीर्त घन कहा गया है। और कहते थे अकीर्त घन तो वो होता है ना किसी का किया भूल जाए, किसी ने कुछ उसकी मदद की हो और फिर उसे वो भूल जाए, उसे अकीर्त घन कहते हैं। कहते हैं जिस गुरु ने हाथ पांव आंखें रसना पूरा शरीर दिया स्वस्थ और उसका शुक्राना न करे उठ के ढाई घंटे। बाबा नंद सिंह जी कहते थे सबसे बड़ा अकीर्त घन वो। मैं हर से बोलिए धन गुरु नानक। किसी का थोड़ा सा किया हुआ भी हम याद रखते हैं, अगर कोई थोड़ा सा भी ईमान वाला इंसान होगा ना वो याद रखेगा किसी का किया हुआ, बेईमान नहीं याद रखता। सबसे बड़ा कीर्त घन, सबसे बड़ा बेईमान वो जो गुरु के किए को भूल जाए। मैं हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी वचन कहा करते थे, गुरबाणी में पंक्तियाँ भी आती कि जब माता के उदर में उल्टा लटका हुआ था ना तो रोज अरदास करता था कि हे मालिक मुझे तरस कर, मुझे बख्श दे, मुझे जन्म मिलेगा तो मैं हर श्वास श्वास तेरी बंदगी करूंगा। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। श्वास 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 तो छोड़ो, ढाई घंटे भी गुरु को देने मुश्किल लगते हैं। घर से बोलिए धन गुरु नानक। एक होता है धन का दसवंध, एक होता है समय का दसवंध। समय का दसवंध 24 घंटे में ढाई घंटे बनता है। बाबा नंद सिंह जी कहा करते थे ढाई घंटे अमृत वेले गुरु को दे दो नहीं तो अकीर्त घन है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो घटना याद है दास ने शायद कुछ साल पहले सुनाई थी गुरु हरकृष्ण साहब जी के समय की, बड़ी प्यारी घटना है। और उसमें ज्ञान गुरु हरकृष्ण साहब जी ने क्या दिया था वो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्योंकि दास बहुत बार चीज शॉर्ट में लेता है ना, कुछ पॉइंट्स रह जाते हैं, यहाँ पर वो पॉइंट बहुत कीमती है अगर इस बात को समझना है तो। आइए दो पंक्तियाँ गाली फिर उस घटना को थोड़ा शॉर्ट में लेके वो आगे का पॉइंट लेते हैं जो पहले दास ने नहीं लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सतगुर मेरा सदा दयाला मोहे दीन को राख लिया। सतगुर मेरा सदा दयाला मोहे कृष्ण साहब कीरतपुर साहब में विराजमान है, संगत लाहौर से चली है दर्शनों के लिए।
पैदल यात्रा कर रही है। चोर साथ में ज्वाइन हो गया कि इतनी सारी संगत है, इतने सारे अमीर लोग हैं, कोई ना कोई पोटली मिल जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरना, धन गुरना, जब सब सो जाएंगे तो मैं चोरी कर लूँगा। जत्थे में चोर शामिल हो गया। थोड़ा सा गिटार का लेवल कान में मेरे कम कर दें। शायद खिड़की खुली है, पीछे देख लेना बेटा, पीछे खिड़की खुली है शायद। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चोर जत्थे में शामिल हो गया। दास थोड़े शॉर्ट में बता रहे क्योंकि ये घटना दास शायद पहले सुना चुका है। अब रात हुई पर ये संगत थी गुरु के चरणों से जुड़ी हुई। कुछ लोग तो सो गए पर बाकी सब अमृत वेले जागने लग गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चोर को मौका ना मिला चोरी करने का। वो हैरान हुए कैसे लोग हैं, थककर भी नहीं सो रहे, अमृत वेले जाग रहे, नाम जप रहे, तो उसे चोरी का मौका ना मिला। परेशान है, कितने दिन बीत गए पर चोरी का मौका नहीं मिल रहा। अगर आधे लोग सो भी जाते तो आधे लोग जाके नित्रिम करते। करते करते कीरतपुर से पहुंच गए। उसके भाग्य बढ़े। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उसके भाग्य जागे जो चोरी करने का मौका न मिला। कीरतपुर साहब में जब संगत वहाँ पहुंची तो पहले हुक्म था कि पहले लंगर छको फिर दर्शन होंगे, क्योंकि संगत दूर दूर से आते थे। संगत लंगर खाने बैठी तो ये चोर हैरान हुआ कि इसे भी सत्कार से बिठाया गया। मन में सोच रहे मैं छोटी जात का, कभी किसी ने मुझे पानी नहीं पूछा, यहाँ पर अपने साथ बिठाकर लोग खिला रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु। उसका हृदय परिवर्तन होना शुरू हो गया चोर का। आधी मैल तो वहीं उतर गई, मन में पश्चाताप हो रहा है, इतने सत्कार से इतने प्रेम से इसे भोजन खिलाया जा रहा है अपने साथ बिठाकर। अब समय आया गुरु हरकिशन साहब जी आठवें गुरु नानक चोर जी बाला प्रीतम जी का दर्शनों का। संगत दर्शन करने जा रही है, ये पीछे खड़ा हो गया, दर्शन कर रहे दूर से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चोर है, चोरी करने आया है। मन में सोच रहा है कि अच्छा हुआ मैं रास्ते में मौका नहीं मिला, यहाँ पर तो और भी अमीर लोग हैं, किसी न किसी की गठड़ी हाथ में लग जाएगी। पर अब हृदय परिवर्तन थोड़ा हो चुका है। गुरु हरकिशन साहब जी के प्रत्यक्ष दर्शन कर रहा है सामने खड़े होकर, और दर्शन करके मन नहीं भर रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर डर के पीछे बैठा है, मन में चोर है कि मैं चोर हूँ, मैं कैसे आगे जाऊँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बैठ गया पीछे, संगत दर्शन कर रही है। जब सारी संगत ने दर्शन कर लिए तो गुरु हरगोविंद साहब जी ने गुरु नानक पातशाह की वाणी का उच्चारण किया, कथा शुरू की। क्या कथा शुरू की? चोर की हामा परे न को, चोर की आ चंगा क्यों होए। हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु हरकिशन साहब जी आठवें गुरु नानक प्रवचन कर रहे हैं संगत में, और क्या कह रहे हैं कि अगर कोई चोर हो, अगर कोई चोर हो, क्योंकि अंतर जामी है, घट घट के अंतर की जान,
इस चोर के भीतर के हृदय को पढ़ रहे हैं और प्रवचन भी चोरी के ऊपर किए। कहने लगे चोर की हामा भरे न कोई। गुरु हरकृष्ण साहब जी कहने लगे अगर कोई पता हो कि ये चोर है उसकी कोई जामिन लेगा? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई कहेगा कि इसकी गारंटी दिलवा दो? चोर कहे कि मेरी गारंटी दिलवा दो कि मैं पैसे वापस कर दूंगा, कोई गारंटी नहीं लेता कि ये तो चोर है, वापस करेगा ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इस दुनिया में अगर किसी चोर की कोई गारंटी नहीं लेता, जामिन नहीं देता, तो कहने लगे मरने के बाद धर्मराज के पास भी कोई संत, कोई महापुरुष, कोई गुरु, कोई पीर किसी चोर की हामी नहीं भरता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर कोई चोर है तो उसकी बाँ नहीं पकड़ता। चोर की हामा भरे न कोई, चोर किया चंगा क्यों है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसका नाम इतिहास में आया जसवंत राय, इस चोर का नाम। ये सोच में पड़ गया कहीं मुझे तो नहीं कह रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चोर है, उसे पता है मैं चोर, किसी और को पता नहीं। पर कहने लगे सुना था ये अंतर्जामी है, गुरु अंतर्जामी है, ये सब अंतर की बात जानते हैं। अगर सच में ऐसा ही है तो फिर तो मेरा नाम लेके कहते ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरा नाम तो लिया नहीं, ये मेरे मन का वहम है कि मुझे कह रहे, मुझे नहीं कह रहे, ये तो नॉर्मली एक बात कर रहे। जैसे इसके मन में एक विचार आया, गुरु हरकृष्ण साहब जी कह लगे जसवंत राय जी पीछे क्यों बैठे हो, आगे आकर बैठ जाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये कांप गया, मन और शरीर दोनों कांप गए कि ये तो अंतर्जामी है और मुझे ही कह रहे हैं और इतने सत्कार से आगे बुला रहे हैं। शरीर कांप गया, आंखों में से आंसू आने शुरू हो गए। वो खड़ा तो हुआ पर आगे ना आए। गुरु हरकृष्ण साहब जी ने फिर से कहा जसवंत राय जी आप पीछे क्यों बैठे, आगे आ जाइए। इतिहास में लिखा है कि वो जितने कदम चल के आया हर कदम पे उसका हृदय परिवर्तन हुआ और जब गुरु हरकृष्ण साहब जी के चरणों में पहुंचा, अपना सर गुरु हरकृष्ण साहब जी के चरणों में रख दिया और फूट फूट कर रोने लगा। कहने लगा मुझे चोर को आप इतने सत्कार से बुला रहे हो, मैं तो चोर हूँ। गुरु हरकृष्ण साहब जी कहने लगे अब कहाँ रहा तू चोर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जिसने संगत में आके गुरु के आगे आके अपने आप को चोर कह दिया हो कि मैं चोर हूँ, वो फिर चोर नहीं रहता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसलिए अक्सर बाबा नंद सिंह जी एक वचन किया करते थे, ये बहुत कीमती है, पर मैंने देखा कोई फॉलो कर नहीं पाता। एक दर ऐसा छोड़ दो जहाँ सच बोलते हैं। हम इम्तिहान लेते हैं, इम्तिहान कि संत महापुरुष गुरु नहीं जानता, झूठ बोल देते हैं। वो जानते बूझते हुए भी हाँ में हाँ मिलाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जाना उनका कुछ नहीं है, हमारा रहना कुछ नहीं है जहाँ झूठ बोलते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक जगह छोड़ देनी चाहिए जहाँ बख्श दिए जाओगे। इसने वो जगह चुन ली, गुरु हरकृष्ण साहब जी के सामने आकर कह दिया कि मैं तो चोर हूँ। गुरु हरकृष्ण साहब जी ने कहा नहीं अब तो चोर नहीं रहा। जब ये सब कुछ चल रहा था ना सात संगत जी, तो गुरु हरकृष्ण साहब जी ने सबके हृदय को पढ़ा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जितनी संगत बैठी थी क्या पढ़ा उन्होंने कि संगत के मन में, कई लोगों के मन में अहंकार जाग गया है।
कि ये चोर है हम नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम तो बहुत अच्छे हैं, हम तो नेक इंसान हैं, ये चोर है, ये बख्श दिया गया है, हम तो चोर नहीं है। होता है ना अहंकार आ जाते हैं मन में, ये पापी है, हम तो बड़े अच्छे हैं, हम तो अमृत ले उठते हैं, ये तो शराब पीता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब गुरु का काम है क्या, अहंकार को मन में से निकालना, ये गुरु का सबसे पहला फर्ज है। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु अहंकार का डॉक्टर कहलाता है। यहाँ पर गुरु हरकिशन साहब जी ने बड़े प्यारे वचन किए जो बड़े कीमती हैं। हमारा वचन प्रकरण क्या चल रहा था, नाम। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। कैसे गुरु ने कृपा की, गुरु अर्जन देव जी महाराज कह रहे हैं कि मुझे नाम दे दिया और मैंने उस नाम को जपा, उस नाम का रस पिया, तो ये सारी कृपा मुझ पे बरती। नाम, नाम न जपेते आत्म घाती। यहाँ पर गुरु हरकिशन साहब जी ने बड़े ही कीमती वचन किए सात संगत जी। कहने लगे सात संगत जी, हम इसे जसवंत राय को चोर कह रहे हैं कि ये चोर था, आज चोर नहीं रहा। पर गुरु हरकिशन साहब जी कहने लगे ज्यादातर हम सब चोर हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। चोर, ये तो छोटा चोर है, बड़े चोर है। गुरु की नजरों में चोर कौन है। गुरु हरकिशन साहब जी ने पंक्तियां उच्चारण की, श्रवण कर लीजिए। ते तस्कर जो नाम न लेवे, ते तस्कर जो नाम न लेवे, वासे कोट पंचासा। बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पातशाह द्वारा उच्चारण किया हुआ शब्द गुरु हरकिशन साहब जी ने उच्चारण करके समझाया कि हर वो इंसान महाचोर है, तस्कर है, जो नाम नहीं जपते। हर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। केवल वो चोर नहीं है जो लोगों का सामान उठाता है, गुरु की नजरों में वो भी महाचोर है जो नाम नहीं जपता। हर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जो नाम नहीं जपता गुरु उसकी बाह नहीं पकड़ेगा। कोई लाख सोच ले कि मैं बड़ा दान करता हूँ, मैं बड़े नेक काम करता हूँ, पर अगर नहीं जपता नाम, ये मैं नहीं कह रहा, गुरु हरकिशन साहब जी कह रहे हैं कि चोर कहलाएगा गुरु की नजरों में, और चोर की हमा भरे न कोई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु पीर हमा ता भरे जा मुर्दार ना खाए। गुरु पीर तब बां पकड़ता है जब किसी का हक नहीं मार के खाता। चोर क्या करता है, दूसरे का हक खाता है चुरा कर। और जो नाम नहीं जपता वो भी बिना कमाई के खाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु के किए को भुला कर खाता है जो नाम नहीं जपता। नाम ना जपने से बड़ा कोई अपराध नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बातों का शुक्राना नहीं होता कि वाहेगुरु तेरा शुक्र है, नहीं। अगर अमृत वेले उठकर नहीं जपते नाम तो केवल दिखावा है शुक्राना। शुक्राना असल है ही वो जो अमृत वेले उठ के गुरु का नाम जपे, ये है असल शुक्राना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तकलीफ में भी जपे नाम, ये है असल शुक्राना।
चाहे वो तकलीफ में ये कह दे गुरु तूने मेरे साथ ये किया, पर फिर भी अगर अमृत उठ के नाम जप रहा है असल में शुक्राना कर रहा है वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ठीक है, हम थोड़ी देर डोल जाते हैं गुरु पर, गुरु से नाराज हो जाते हैं, गुरु को ताना भी दे देते हैं कई बार, पर उसके है ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये सब करने के बाद भी अगर अमृत उठ के जपते हो नाम तो गुरु वो सब भूल जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी के वचन, कोई 68 तीर्थों का स्नान करता हो, कोई महादानी हो, बहुत कुछ दान करता हो, पर अमृत ले उठ के नाम ना जपता हो, कहते थे जीरो। और कहते थे कोई ना दान करता हो ना तीर्थों पे स्नान करता हो, पर अगर अमृत ले उठ के जपता हो नाम, कहते थे सारे स्नान सारे दान उसकी झोली में, उसका फल उसकी झोली में पड़ गया। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कभी ये मत सोचना कि हमारे पास पैसे कम है, हम ज्यादा सेवा नहीं कर पाते। गुरु भाव देखता है, वो गिनती नहीं देखता, ये नहीं देखता इसने लाख लोगों को अमृत ले जोड़ा, इसने एक को जोड़ा। अगर एक को भी जोड़ा गुरु की नजरों में परवान हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कोशिश करना हमारा काम है। आप जपो अवरह नाम जपाओ, पहले कमाओ फिर कमा के उसे थोड़ा बांटो, दूसरों को भी जपाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये है असली सिखानु सिखी दान, केश दान, विसा दान, परोसा दान, दाना सिर दान। दाना सिर दान कहा है, दानों में दान है नाम दान। नाम दान किसे कहते हैं? किसी को नाम से जोड़ देना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु नानक मेहर करे हम चोर ना कहलाएं, गुरु बख्श दे। ये जो कृपा गुरु अर्जन देव जी महाराज गिना रहे हैं कि कृपा मुझ पर हुई है, हम सब पर भी हो सकती है अगर गुरु नानक मेहर करे हमारा अमृत तेल का नितनेम ना छूटे। ये अमृत तेल का नितनेम, अमृत तेल का नितनेम, ये तो बेसिक है साथ संगत, उसके बाद तो श्वास श्वास सिमरन पे पहुंचना है। इस चाली में अपनी अवस्थाएं सुनी है वहां पहुंचना है, बैखरी पसंती मधवा परा तक पहुंचना है। और अमृत वेले का ये तो बेस है, बेस बनेगा तो ऊपर इमारत खड़ी होगी। अगर बेस ही अभी तक नहीं बना कि बार बार अमृत वेला छूट रहा है, बार बार नित्यनिम छूट रहे हैं, फिर आगे बढ़ने की तो कोई संभावना ही नहीं रही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु नानक मेहर करे। आखिर में दास हमेशा ये कहता है कि गुरु नानक ही मेहर करे क्योंकि हमारी समर्थता नहीं। सतगुरु मेरा सदा दयाला, वही मुझ दीन के रक्षा कर सकता है बस। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सतगुरु मेरा सदा राख लिया। सतगुरु मेरा
हर अमृत मुख नाम दिया, हर अमृत मुख नाम दिया, हर धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक।